सिरवाल है। पुलिस आने के कारण मैच में भगदड़ मच गई है। आदमी आदमी गांव करेड़ा। ये देखो भाई खेतों में, ये देखो भाई चप्पल भी टूट गई, चप्पल भी नहीं है किसी भाई के पैरों में। देखो सबकी चप्पल टूट गई है हाथों में। करेड़ा मैच में पुलिस आने के कारण चुद गई है सारे कबूतरबाजों की। सभी अपने जाल पिंजरे उठाओ फिर रहे हैं। देखो